क्या आपको बार बार सर्दी जुकाम और खांसी की परेशानी होती है? क्या मौसम बदलते ही गले में खराश, नाक बहना और लगातार खांसी ने आपका चैन छीन लिया है? अगर हाँ, तो यह वायरल कफ एंड कोल्ड हो सकता है। नमस्ते, मैं हूं डॉक्टर दिनेश शर्मा। वायरल कफ एंड कोल्ड आम समस्या है, लेकिन जब यह बार बार होता है तो यह आपके इम्यूनिटी की कमजोरी को दिखाता है। एलोपैथिक दवाओं से टेम्परेरी रिलीफ तो मिलता है, लेकिन बार बार एंटीबायोटिक्स लेने से बॉडी वीक और रेजिस्टेंट हो जाती है। लेकिन घबराइए नहीं, होम्योपैथी आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाकर कफ एंड कोल्ड की जड़ पर काम करती है। यह आपके नेचुरल रेजिस्टेंस को बढ़ाती है, जिससे आपको बार बार इन्फेक्शन ना हो। अगर यह जानकारी आपको यूजफुल लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मोस्ट कॉमन होम्योपैथिक दवाइयां जैसे एकोनाइट 30, अचानक ठंडी हवा लगने से हुई सर्दी बुखार के साथ, बेलाडोना 30, लाल चेहरा, तेज बुखार और गले में खराश, ब्रायोनिया 30, सूखी खांसी हलचल से बढ़ती है, हिपरसल्फ 30, गले में कांटे जैसा दर्द, ठंड से ज्यादा तकलीफ, आर्सेनिक एल्बम 30, बार बार होने वाली सर्दी जुकाम, वीकनेस और बर्निंग के साथ। लेकिन याद रखिए, हर पेशेंट की दवा अलग होती है। सही होम्योपैथिक इलाज और लाइफस्टाइल बदलाव से आप बार बार होने वाली वायरल कफ एंड कोल्ड से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। आज ही हमसे संपर्क करें और स्ट्रॉन्ग इम्यूनिटी की ओर पहला कदम बढ़ाएं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें।